हैप्पी दिवाली। सभी दोस्तों को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दिवाली चली गई, लेकिन इससे होने वाला पोल्यूशन, जो हमने बम फोड़े, पटाखे फोड़े, फुलझड़ियाँ छुड़ाई, उससे जो पोल्यूशन हुआ, उससे हमारी सेहत पर बहुत ही एडवर्स इफेक्ट पड़ा। जो स्मोक उड़ा है वो हमारे सीधे लंग्स में जाता है, जिससे कफ पैदा हो जाता है, यानी वो धुआं कफ बन जाता है और हमारे पूरे गले का नुकसान करता है। तो हम लोगों को बहुत प्रॉब्लम भी हो जाती है। बाहर की दवाइयों में ऐसे भी साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, हमें नींद बहुत आने लगती है, ड्रॉजीनेस रहती है, कभी कभी ईचिंग भी हो जाती है। तो उससे बचने के लिए हमें अगर हल्का सा प्रॉब्लम है तो हम घर में ही कुछ नुस्खा बना सकते हैं। तो मैं जो नुस्खा लेकर आई हूँ वो सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट का है, जिसको अगर हम हल्की हरारत हो या गले में खराश हो या हल्की खांसी हो, उसको हम लेंगे तो उससे हमें बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। इसमें सिर्फ मैं एक अदरक मिलाऊंगी और शहद मिलाऊंगी। इससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और धीरे धीरे करके, एकदम मैं ये नहीं बोलती हूँ कि इंस्टेंट हो जाता है, लेकिन एक हफ्ते में या 4-5 दिन में ही आपको इसका असर दिखाई देगा और वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगा और कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। तो चलिए हम ये 2 चीज़ों से एक नुस्खा बनाते हैं जो बहुत ही इजी है और बहुत ही कारगर है। तो ये था एक छोटा सा नुस्खा जो हमारी दादी नानी के ज़माने से चला आ रहा है, बहुत ही कारगर है। ज़्यादातर जो पेरेंट्स होते थे पहले, छोटे बच्चों को ये देते थे, जिससे उनकी हरारत या कफ या खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती थी और कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। शहद हमें एक्टिव रखने में हमारी हेल्प करता है। जिंजर हमारे गले को क्लीन करता है, इससे आपका पेट भी क्लीन रहेगा, कि डाइजेशन सिस्टम भी इम्प्रूव होगा। तो ये था मेरा नुस्खा छोटा सा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे यूज़ करके देखिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और इस पर कमेंट भी कीजिए। अगले वीडियो में फिर एक छोटा सा नुस्खा लेकर आती हूँ मैं। तब तक के लिए टेक केयर।